औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको सेहत ईमान वाली लंबी ज़िंदगी अता करे, आमीन। प्यारे भाइयों, जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है कि चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर किया करें, इससे हमारा हौसला बढ़ता है। आज हम जिस नुस्खे के बारे में बात करेंगे वो नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, इसके बारे में, जो कि मौसम सर्दी का है। आजकल ज़्यादातर यही मसला होता है। तो मैं आप दोस्तों की खिदमत में एक बेहतरीन और बहुत सा सस्ता नुस्खा आपकी खिदमत में हाज़िर है। आपने इस नुस्खे को बनाना है और दुआओं में याद रखना है। व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पर मौजूद है, आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। कोई किसी किस्म का मशवरा हो, किसी किस्म की आपको प्रॉब्लम हो, हमसे रब्ता करें। मोहरों का इलाज बेहतरीन और शुगर का इलाज बेहतरीन करते हैं। अल्लाह के फजल से आपको जो शुगर की वजह से प्रॉब्लम पैदा होती है वो भी नहीं होगी इंशाल्लाह। टाइम का ज़ाया किए बगैर हम नुस्खा की तरफ आते हैं। प्यारे भाइयों, आपने बातियान 50 ग्राम लेनी है और इसको बरियां कर लेना है। बरियां करना होता है कि हल्का सा इसको आपने भून लेना है। ये ब्राउन मतलब कि इसको ब्लैक नहीं होने देना, इस बात का ख्याल रखना है। और मिर्च स्याह लेनी है 50 ग्राम और तुखमे तदूरा 50 ग्राम लेना है। इसको भी बरियां कर लेना है। इस बात का आपने ख्याल रखना है तो जो तुखमे तदूरा लेना है आपने वो स्याह लेना है। ये दो तरह का होता है। आपने इसको स्याह तुखमे तदूरा लेना है और इसको भी हल्का सा बरियां कर लेना है आपने। ये 3 चीज़ें आपने लेनी है और इनको आपने पाउडर कर लेना है। आप आधा चम्मच दूध के साथ, दूध में आपने 2 लौंग डालने हैं। अगर आपको बीपी का मसला है तो फिर लौंग ना डालें। अगर बीपी आपका हाई होता है तो फिर लौंग के बगैर दूध ले लें। अगर आपको कोई मसला बीपी का नहीं है तो इसमें दूध में 2-3 लौंग डालकर आपने एक जोश दें, उसमें 1 चम्मच शहद का मिलाएं और ये आधा चम्मच रात को सोते वक्त ले लें। और सुबह नाश्ते के बाद इंशाल्लाह खांसी, नज़ला, जो भी मसला होगा आपका क्लियर हो जाएगा और अल्लाह ताला आपको सेहत तंदुरुस्ती दे, सेहत ईमान वाली लंबी ज़िंदगी अता करे, आमीन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।